বাংলাদেশে কোটা আন্দোলনের জের ঘোজাডাঙ্গা সীমান্তে থমকে আমদানি রপ্তানি, দাঁড়িয়ে শয়ে শয়ে পণ্যবাহী ট্রাক, ক্ষতির আশঙ্কা কয়েকশো কোটি টাকার। ঘোজাডাঙ্গা সীমান্তে প্রায় 400 থেকে 450 পণ্যবাহী ট্রাক কাঁচামাল নিয়ে আটকে থমকে আন্তর্জাতিক বাণিজ্য। বাংলাদেশের জরুরি অবস্থার জের প্রভাব পড়ল সীমান্ত বাণিজ্যে। এশিয়ার দ্বিতীয় বৃহত্তম স্থলবন্দর বসিরহাটের ঘোজাডাঙ্গা সীমান্তে বাংলাদেশে অচলাবস্থার জন্য আমদানি রপ্তানি বন্ধ থাকায় আন্তর্জাতিক বাণিজ্যে প্রভাব পড়ল। সমগ্র বাংলাদেশ জুড়ে ইন্টারনেট পরিষেবা বন্ধ থাকায় ঘোজাডাঙ্গা সীমান্তে দাঁড়িয়ে হাজার হাজার পণ্যবাহী ট্রাক, যার জেরে সীমান্তে এন্ট্রি হচ্ছে না বাংলাদেশ থেকে ভারতে আসা ও ভারত থেকে বাংলাদেশে যাওয়া কোনো ট্রাকের তথ্য, আর যার জেরে ব্যাহত হচ্ছে আন্তর্জাতিক বাণিজ্য, যার ফলে ক্ষতির মুখে প্রচুর জরুরি পণ্যসহ কাঁচামাল যেমন টমেটো, কাঁচা লঙ্কা, পেঁয়াজ, আদা, রসুন, বিভিন্ন ফল, সেগুলিও দাঁড়িয়ে রয়েছে। সময় যতই যাচ্ছে ক্ষতির আশঙ্কা ততই বাড়ছে। কোটি কোটি টাকার কাঁচামাল পচন ধরতে শুরু করেছে। যদিও ভারতের সীমান্তে কোনো সমস্যা নেই, কিন্তু বাংলাদেশ সীমান্তে ইন্টারনেট পরিষেবা বন্ধ থাকায় কোনো পণ্যবাহী ট্রাক নিচ্ছে না। ফলে উত্তরপ্রদেশ, মহারাষ্ট্র, বিহার, পাঞ্জাব ও অন্ধ্রপ্রদেশ সহ ভারতের ভিন রাজ্য থেকে আসা ট্রাকের চালক ও খালাসিরা বেজায় সমস্যায় পড়েছেন। একদিকে তাদের খাবারের রসদ ফুরিয়ে যাচ্ছে, অন্যদিকে কোন রকমভাবে ট্রাক চালক ও খালাসিরা দুমুঠো অন্ন জোগাড় করে সীমান্তে রান্না করে খেয়ে বেঁচে আছেন। এই সময় যদি দীর্ঘ থেকে দীর্ঘতর হয় তাহলে তাদের আরো সমস্যায় পড়তে হবে। বুধবারে রাত্রেবেলায় আছি এখানে, আজকে নিয়ে হয়ে গেল 4 দিন, তা গাড়ি কোনো স্পটও হচ্ছে না, কোনো কিছু হচ্ছে না। তা বাংলাদেশের লোক বলছে বাংলাদেশে দাঙ্গা লেগেছে, ছাত্ররা আন্দোলন করেছে, এই নিয়ে এখন গাড়ি যেতে যাচ্ছে না। ট্রাক 600 দাঁড়িয়ে আছে, হ্যাঁ মিনিমাম তাও 1200 ট্রাক দাঁড়িয়ে আছে। আর এই কি সমস্যা, কি হয়েছে, মানে কাঁচা লঙ্কা কি কি আছে সবজি? যেরকম আছে, আমরা নাসিক থেকে পেঁয়াজ নিয়ে এসেছি, কাঁচা লঙ্কা তো আছে, হ্যাঁ কাঁচা লঙ্কা আছে, আবার গাড়ি রিটার্ন করে দিচ্ছে পার্টি বাংলাদেশের ঝামেলার জন্য। ক্ষতি তো ধরেন আজকে যে 4 দিন দাঁড়ানো গাড়িটা, তা 4 দিন দাঁড়ায় রয়েছে গাড়িটা, এবার পেঁয়াজ তো নষ্ট হয়ে যাবে না গরমে, কাঁচা লঙ্কা তো পচে, হ্যাঁ কাঁচা লঙ্কা তো পচে যাবে দাঁড়াই থাকলে। আপনার কি চাইছেন এখন? গাড়িটা খালি হলে এখানে উদ্ধার করে বাড়ি যেতে পারলে তো ভালো, নাহলে চান নেই, জলের ব্যবস্থা নেই, খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা নেই, তাহলে কী করে হবে এখানে থাকলে, পড়ে থাকলে? আপনার নাম? আমার নাম সুমন মণ্ডল। কোথা থেকে এসেছেন আপনি? আমি এসেছি নাসিক থেকে। দারুণ বলেছি। ट्रक में क्या लाए हो यार? महाराष्ट्र से है। हाँ हल्दी है, हल्दी गाड़ी में। कहाँ ले जाना है? ये बांग्लादेश। तो दिक्कत क्या हो रहा है? दिक्कत क्या है, गाड़ी अंदर नहीं जा रही है। हाँ। पार्किंग का खर्चा, यहाँ पे खाना नहीं मिलता, कुछ नहीं मिलता, बहुत दिक्कत है। अथॉरिटी ने कुछ बताया कब खुलेगा? कुछ नहीं बताया, कोई कुछ नहीं बोल रहे हैं। कितनी परेशानी में हो आप? बहुत परेशानी। अब क्या है, क्या क्या परेशानी हो रहा है यहाँ पे? क्या खाना नहीं, कुछ नहीं, पानी गिर रहा है, बोल रहे भी नहीं उन्होंने कब चालू होने वाला है बोल के। हल्दी तो खराब भी हो सकता है? हाँ, भीज के पानी जाता ना उसके अंदर। हाँ। रोज का पानी गिरता इधर। आप क्या चाहते हो? गाड़ियाँ खाली होना, क्या चाहने का है? गाड़ियाँ खाली होना, जल्दी जाते जिधर के उधर आदमी। आपका नाम? भगवान कदम। कि कलकत्ता से निकलते हैं और यहाँ गोंजाडांगा बॉर्डर आते आते हमको पुलिस वाले बहुत परेशान करते हैं, राजस्थान की गाड़ियाँ देख कर और बहुत लूटामारी करते हैं। अगर ना कुछ दे तो हमारी गाड़ियों का शीशा तोड़ना, हमको रोकना, परेशान करना, ये भी बहुत होता है यहाँ दीदी सरकार में। और बाकी है, यहाँ आने के बाद में 10-15 दिन भी गाड़ियाँ खड़ी रहती है बॉर्डर पे, बारिश भी होती है, माल भी ख़राब होता है, और हमारे खाने पीने का यहाँ कुछ व्यवस्था नहीं है। और 400 रुपये पार्किंग से हम 15 दिन की पार्किंग दे के फिर हम यहाँ से निकलेंगे तो क्या ले जाएंगे? और पार्टी कोई सुनती नहीं है ना, हमारा फ़ोन उठा दिए, माल ख़राब हो गया, पैसा कटेगा, गाड़ी वाला भुगतेगा, ये सब गाड़ी वाला करेगा तो सर क्या खाएगा? कितने दिन से यहाँ पर सर? आज मैं 7वां दिन हो रहा है। क्या लाए थे, क्या गाड़ी में? जीरा भर के आए अपने गुजरात से। जाना किधर है? अब गोंजाडांगा बॉर्डर जाना, अपने बांग्लादेश। बांग्लादेश में नहीं जाने दे रहे? नहीं जाने दे रहे, अब पता नहीं क्या है, पार्टी फोन उठा नहीं रहे, कोई बोल नहीं रहा है कि रुक जाओ, जाएगा ऐसे बोल रहे, अब जाएगा पता नहीं कब। आपको पता है कि बांग्लादेश में कर्फ्यू हड़ताल जारी है? अभी हमको इतना तो पता नहीं, अब पार्टी वाले सुबह एक लड़के ने बोला है कि अंदर में हड़ताल चल रहा है, कोई ऐसा हुआ है। अब वो तो आज हुआ है, पर आज से पहले दिन क्या हो रहा है? कुछ नहीं है, सब बहाने हैं। कितने तक तकलीफ है? बहुत तकलीफ है सर, क्या बोले कि हमारी तकलीफ ड्राइवर है, हम जानते हैं कि हमारी तकलीफ क्या है, क्या कि यहाँ हमको रोटी खाना है, यहाँ रोटी मिलता नहीं है, चावल मिलता है, और बाकी कोई व्यवस्था है नहीं, और पार्किंग भी यहाँ भरपूर पार्किंग ले रहे हैं। कितने रुपए का क्षति होगा? मतलब बहुत नुकसान। अब एक बोरी भी खराब हो गया था हमारे 50,000 का नुकसान करता है। एक बोरी है, 30 किलो का बोरी है और 50,000 का कटता है। अगर मानो दो बोरी भी खराब हो गया तो हमारा पूरा भाड़ा चला गया, हम तो ऐसे आए ऐसे ही गए, कोई मतलब नहीं। आप क्या चाहते हो?
हम यही चाहते हैं कि गाड़ी आए और सीधा खाली होए और अपना अपने गाड़ी को फ्री करें। आपका नाम? हमारा नाम नैना राम है सर। हम जो ये प्याज है नासिक से लेके आया है और इधर में हम 4-5 दिन से खा रहा है, मेरा गाड़ी खाली नहीं हो रहा है। डेली पार्टी वाला बोल रहा है जी आज चल जाएगा कल चल जाएगा, 5-6 दिन हो गया नासिक से आया है, गाड़ी 3 दिन में इधर आ गया, अब इधर में 4-5 दिन हो गया। भैया भाड़ा हम लोग के काट लेता है, प्याज सड़ता है तो, और थोड़ा सा भी दिन भर में 10 बार तिरपाल खोलना पड़ता है, बांधना पड़ता है, यही प्रॉब्लम है। और क्या प्रॉब्लम है, गाड़ी वाला के साथ कोई निपरीकर है। बांग्लादेशी जाच्छी ना बांग्लादेश में? अब बांग्लादेश जाए का नहीं जा रहा ऐसे, अब तो डेली बोल रहा है आएगा जाएगा, तब तो हम लोग क्या जानेंगे। आपका नाम? हमारा नाम श्याम यादव।